कल हमारा प्लान था कि इन कड़ियाँ में हमारी चौखट लग जाएंगी, पर इनमें तो पानी का यो हाल कर लो, यो बढ़ गया पानी, इसमें कुछ नहीं गिरना भाई। हेलो भाई, राम राम सारा ने, क्या हाल चाल है? उम्मीद होगी सारे बढ़िया होंगे, हम भी बहुत बढ़िया हैं भाई। मैं उठ लिया हूँ, आज यूँ भी उठ लिया, थोड़ा जल्दी उठ गया एक्चुअली, ठा दिया। मैं भी उठ लिया हूँ भाई, सुबह के बज गए 6:45। और यूँ भी मैंने ठा दिया, दुखे थे, मैंने मेरा नहीं था, मन लगा स्कूल में जाऊँगा। तो इसे उठ के मेरे तो बताया कि पापा आज मेरी छुट्टी है, पेपर इसके ख़त्म हो गए हैं। कितने दिन की छुट्टी है बेटा? पार्थ, कितने दिन की छुट्टी बेटी? एक दिन की? आज की बस है भाई। कल इसका ड्राइंग का पेपर था, लास्ट पेपर था। कितने नंबर आए बेटे है उन्हें? ड्राइंग की शीट नहीं मिली? तो भाई आज मैं एक बार जाऊँगा पानी जाऊँ, क्योंकि भाई श्राद्ध है आज हमारे पिताजी के, ताऊ जी का। पापा कहते क्या बनाओ चाह, मैं भर लाऊँ भाई जाकर पानी, ताज़ा पानी। बाइक बाहर निकाल के एक बार पहले पानी भर लाऊँ, उसके बाद चलेंगे भाई अंदर वाले घर की तरफ। अंदर कहाँ पे? नहीं पानी लेने नहीं बेटा, मैं लेके आऊँगा, मैं तेरे को शाम को घुमा लाऊंगा ना फिर कल परसों बाइक पे, ठीक है? नहीं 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 नहीं, बाइक पे नहीं चलते। फिर चलेंगे भाई घर देखने के, कितना हो गया, ठीक है? ऊपर की छत उतार दी थी उन्होंने कल, और आज देख के आएंगे कितना काम करा उन्होंने। जब तक पार्थ यहीं लेट के सोएगा, मैं चाय बनेगी जब तक मैं पानी भर लाऊँ। ओके भाई, आज तो मैंने पूरी रात कूलर बंद नहीं करा भाई, क्योंकि आज अलग थोड़ी सी गर्मी थी ना, तो कूलर में हमें ठंड लगने लग रही थी, बाकी आज ठंड नहीं लगी कूलर में, तो हमने बंद कराया नहीं। फिर अच्छा लगते ईब सुबेरे उठ के पंखा चलाया है, कूलर बंद कराया है। मेरा एक गिलास गर्म पानी कर दिया। अब सुबह सुबह उठ के ना गर्म पानी पिए था ना, थोड़ा सा यूँ है भीतर की बेकार ख़त्म हो जाए, बाहर निकल जा, कफ वफ बन रही हो, और भाई अपना मतलब अच्छी तरह फ्रेश हो जाएगा बंदा ना, पेट साफ हो जाएगा कभी। तो मैं एक बार पानी पी लूँ, फिर भाई चाय दिया हूँ पापा, उसके बाद भर के लाऊंगा पानी, फिर चलेंगे ड्यूटी की तैयारी, बीच में चलेंगे मकान पे, पापा की चाय देने चलेंगे। जब देख आऊँगा कितनी की तोड़ाई करी है हमने। मैं दिया हूँ भाई पापा तो उधर चाय और पानी गर्म, इसने हाँ कटोरी में धर दे। अरे कटोरी ऊपर मुँह मार दे इसके, छोटी कटोरी, एक जो धराई कटोरी धर दे। तो चलेगा मेरे साथ? चलेगा उधर बाबा के पास? बाबा के पास जल्दी, उधर बेटा अंदर वाले घर पे। हाँ देख के आएंगे कितना टूट गया मकान। दे पीछे धरी हुई कटोरी, वह कटोरी इसके ऊपर, चाय के ऊपर मुद्दी कर दे। अरे वो धरी दे, वो छोटी कटोरी धरी गैस के पीछे, तो कर दे गैस के ऊपर मुद्दी कर, उल्टी करके धर दे। अब चलेंगे भाई भीतर वाले घर हैं, एक बार देखता हूँ कितनी की तोड़ाई होगी है। मेरे ख्याल से 5-6 दिन में सारा टूट जाएगा, उसके बाद काम स्टार्ट हो जाएगा। डेली की डेली अपडेट मिलती रहेगी आपको। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें भाई, और नक्शा भी बताऊंगा भाई कैसे बनाएंगे। एक दिन भाई है जिससे मैंने नक्शा बनवाया है, वो भी आएगा भाई, सारी थोड़ा गाइड करके जाएगा ठेकेदार ने, क्योंकि उसको थोड़ा नक्शा कम समझ में आ रहा है। तो आऊँगा मेरे ख्याल से मंगल या बुधवार का उसने बोला है, देखते हैं आ पाएगा नहीं आ पाएगा, क्योंकि भाई का थोड़ा उसका भी शेड्यूल है, दिल्ली से है, और दिल्ली में भी थोड़ा आउटर दिल्ली से ही है। तो देखते हैं भाई क्या रहेगा। बताया था मैंने उसको, मखा भाई बार आज कर, तो भाई पूरी कोशिश है, मंगलवार बुधवार का उसने बोला है। वो जब आएगा तो उस दिन नक्शे का पूरा आपको दिखा देंगे कैसे अपना मकान बनेगा। अभी चलते आराम से अंदर में जाइएगा। चल बस, ज़्यादा अंदर मत जाइए, ज़्यादा अंदर मत जाइयो। हाँ और क्या, और देख छत खुली हुई ना, नीचे गिर जाएगा। अंदर की छत उतर गई भाई, और अय्या भी उतर गई है, कमरे वाली छत भी उतार दी, ऊपर वाले की भी उतर गई। ये देख दिख गई, बस अंदर नहीं जाना, अंदर नहीं जाना। अब यहाँ पे नहीं जा पाएंगे। नहीं अंदर नहीं जाना बेटा, गिर जाएगा, चोट लग जाएगी। चल नीचे चल चल नीचे चलेंगे अब। मेरे को पीछे सवारा नीचे जाके कर ले जा।
आगे बाथरूम में कर, आगे जाके वहीं निकल मारूंगा, देख ले। ईंट तो भाई मारी नूकी नहीं लगड़ा ला रही है बढ़िया। ईंट तो मारी यही काम आ जाए, ईंटा के हमने आधी तो फालतू ईंट मारी, काम आ जाएंगे ये। साफ एकदम टन टन वाली ईंट है। ये माटी तो भाई नरी लगड़ाई, माटी तो घनी है लगड़ाई, पची छाता पे गया। धूल आ गया मेरे ख्याल में। एक ट्रेली दवाई गंदे। माटी का तो धूल लग गया कितनी। अरे बोले इस कमरे की छात रह रही, अरे इस कमरे की छात रह रही। हाँ अग्रवाल है दो तो सारा प्लान ना होगा है बराबर। हाँ ऊंचा नीचे यो भैया बड़ी समस्या बनाई खड्डे वाली। खड्डे वाली इसने भी देखते लोग खोल के भी इसका खड्डेगा। बस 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 चोट लग जाएगी, चोट लग जाएगी, बस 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 बस। चल अब घर चल। मैं वो दूध आया ना, मैं बोला मैं कालू आ गया था, बोला ना कालू ना आ जाए, बोला भाई वो थारा तो बुरा मान रहा है दिखता कोई ना कोई भी उसने घर में। चले अब चल बेटा तैयार होना, मैंने भी रोटी देखा नहीं खाए थे। इधर आ बबली, आज करूँगा पीछे। चले अब चल। ये सिल्ली उतर गई है भाई, ये गाटर ऊपर वाला उतर गया है, नीचे ऊपर की कड़ी आ गई है। पहला हमारा प्लान था कि इन कड़ियाँ में हमारी चौखट लगड़ जाएंगी, पर इनमें तो है भाई फिर ये दिमक डमक का खतरा, फिर हमने टाल कर दी। इनके प्लान चेंज हो गया, इनमें चौखट नहीं बने। क्या ईंटें ईंट तोड़ के दिखाएगा, तोड़िए। अच्छा तू बहुत तेज है, ईंट तोड़ के दिखाऊँ, टूट गई। ये तोड़ के दिखाना, ये रखी, ये तोड़ के दिखा, ये बड़ी वाली तोड़ के दिखाना है। हाँ देख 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 देख, अंदर चिड़िया घूम रही है, देख पार दे, देख चिड़िया घूमने लगी अंदर, देखो छोटी चिड़िया, देख देखो गुरैया, देखो रही अंदर बेटा, देखो बैठी, दे दो उड़ गई ना। चले अब चल उधर चले बेटा, नहा के मेरे को ड्यूटी पे जाना है। छोटे वाला भाई भाई पानी लेने भेज दिया, मैं यार पानी ले आई आज करा के था दादा का बड़े वाले का, और वो कल का लेके मैं तो मेरा नहीं था, मैं सोचा नौमी आज की होगी, पर पापा ने कल का है। चलो पानी की जरूरत से सही करना। और भाई ऊपर वाली छत भी तार दी, नीचे वाले कमरे वाली छत भी तार दी, दीवार रहेगी यहीं पे। ईंट लकड़ लग रही है बढ़िया बड़ी, जो ईंट लकड़ेंगे हम सारी रख लेंगे अपनी, वे यूज़ हो जाएंगी। और भाई पहला कड़ियाँ का प्रोग्राम था, कड़ी में दरवाजे बनवाओगे, वो प्रोग्राम हो गया कैंसिल। ये जिस तरह भाई के लग रही हैं मुँह वाली गाँव में भाई दरवाजे अरे केटे की, क्योंकि वो रे क्या करें अपने दिमक डमक का फिर खतरा गिर हुए हैं, तो वो कैंसिल हो गया भाई। मैं पहुँच गया घर, बाहर ले गया, चाय चू पी लूँगा, चाय पी के फ्रेश हो गए और भाई नहा के अपनी ड्यूटी की तैयारी। और सवेरे का मौसम गाँव का देख लो भाई कितना बढ़िया हो, बढ़िया सूरज लग रहा है, चमके लगन आ रही है। देखा नहीं जा रहा सूरज की तरफ, हालांकि सुबह सुबह का टाइम है, फिर भी नहीं देखा जा रहा, कैमरा भी नहीं देखने पा रहा होगा, कैमरा तो देखने ला रहा है, हमारी नज़र नहीं जा रही भाई। गर्म पानी कर दिया, कटोरी में डाल दे चाय। तो ठीक है भाई, मैं वो ड्यूटी खाते रहते यार, शाम को मिलेंगे वापसी में आपसे। केले का है चीनी, चल मैं चीनी ला दूंगा, चीनी में 5 किलो ला के धर दूँ इकट्ठी, ठीक है। तो चाय मिस्त्री बनेगी, 2 बार बनती होगी दिन में। Many hours later. भाई ड्यूटी करके मैं आ लिया हूँ घर, और घर आकर देखा तो थोड़ा चेंज हो रहा था घर, नक्शे का नहीं मतलब वो चेंज हो रहा था, सामान समूह का जाने जाने का। ये गद्दे है ना, इन गद्दे ये जो है वो, एक तो वो खड़े गद्दे जो हमने लेकर आए थे पीछे, और ये गद्दे बिछा रखे थे नीचे पप्पाड़े तख्त पे, जो पप्पाड़े कमरे में नीचे वाले कमरे में गल रहे थे ना तख्त, ये बिछा रखे थे। हमारे पुराने गद्दे हैं जो बेड ही गले आए थे, वे हम 2-3 साल पहले लेकर आए थे। तो बेड में मेरे ख्याल से जो तख्त है पप्पाड़ा, जो अंदर वाले कमरे में हमारे में था, जो पापा वाले कमरे का था वो तो हमने तो रखा भाई तब वाले कमरे में पड़े ने। और जो अंदर वाले कमरे में बेड गल रहा था ना, जो मंदिर वाले कमरे में था, जो ईब हमने बाहर पापा के कमरे में डाला था, उसमें शायद दीमक लाग गई, तो उस चक्कर में वो फिर बेड है ना बाहर धर दिया उड़े,
उसमें दवाई दवाई लगा रखी है। तो ये गद्दे आ गए ऊपर दोनों, क्योंकि नीचे दिन का कोई काम नहीं। पापा के मैंने बेटा कट्ठा दिया हूँ। और भाई पापा की छतरी भी लग गई है, लाइट डाले थे चढ़ाई बार की, या छतरी लगा दी, जोड़ लग रही थी, डिश लग रही थी जा। और इस काड़ा बंदरा का जोर है भाई, तो इस चक्कर में फिर इसके छड़ी भी लगा रखी है, कांटे लगा रखे हैं ताकि बंदर ना आओगे, क्योंकि अड़ा बंदर गणे आवे हैं। रात में उस दिन हमारी कैन फोड़ गई भाई, लीली कैन दूसरी लेकर आया, मैं नहीं लेकर आया। उस दिन सीढ़ी खड़ी थी दूसरे वाली आड़े, इस पर तो गेरी सीधी कैन के ऊपर आकर पड़ी, अब वह अड़े तो फूटेगी, फिर वह बेचनी पड़ी कबाड़े में। हाँ तो इस पे ये लगा रखी है भाई छड़ी, कांटे लगा रखे हैं काट करने के, ताकि बंदर ना आओगे। ये हेलो हेलो तो कर दे, गंदे बच्चे कहाँ जा रहा है, शरारत मत करिए। तो भाई मेरा ना खांसी में आराम है, पर पूरा आराम नहीं मिल पा रहा है ना, अंदर है ना मिसा लग रहा, कब सा जम रहा है। तो आज लूँगा भाप, पानी गर्म कर दिया बढ़िया सा पानी गर्म कर कर भाई, मुँह तोलिया ढककर उस पतीले का मैं मुँह देगा, कभी भाप अंदर जाना दूंगा, जब मैंने लगा आराम होगा तो एक बार मैं फ्रेश होकर नहाऊंगा नहीं यार, नहाऊंगा नहीं, क्योंकि नहा लिया तो भाई पूरा मतलब फिर भाप लूँगा, वो गड़बड़ हो जाएगा मामला। एक बार फ्रेश फ्रूस होगा, रोटी खा उसके बाद भाप लूँगा, फिर थोड़ी देर में मिलेंगे आपसे भाई। भाई श्राद्धा में ना दाढ़ी भी बहुत बड़ी बड़ी होगी, क्योंकि मैं उसने बनाऊँगा बेसी की, नाखून भी देखो कितने बड़े बड़े हो गए हाथ के। और मैं दिया भाई पापा की चाय, एक बार आकर रोटी खाऊंगा और भाप लूँगा। पापा की चाय दिया एक बार पल्ले करा, घनी बड़ी कटोरी है, छोटी कटोरी दे थोड़ी सी, चाह ले ली भाई पापा थी, नीचे तो पानी ले लूँगा, एक बार पापा की चाय दिया हूँ और थोड़ा देख भी आऊँ तो उड़े के कर रखे है मिस्त्रियों ने। परी परी परिये, और भाई पापा तो चाह देगा इतने आया, ये सो गया और सोना था, क्योंकि भाई मैंने बहुत टाइम लग गया, मैं 10:15 बजे गया था, 11 बजे की। गद्दे तो डबल कर दिए गए हैं, उनके ऊपर बिछा दिए, चल ठीक है ना, ठीक है। अब मैं खा ली रोटी, 11 बज गए रात में, भूख भी लग रही है। और भाई पापा ने चाय देखा, ऊपर देख कर भी आ रहा है, ऊपर के देख आना हमने, ऊपर तो ऊपर वाला कमरा उन्हें तार किया, आज एक दीवारें तो उतर गई हैं। ईट हमारी ठीक ठाक लेकिन लग रही, ईट मंगाने की शायद हमें तकरीबन जरूरत नहीं पड़ेगी, आऊँगी तो कुछ एक ईट आऊँगी, बाकी हमारी यूँ की ईट निकलने लग रही, क्योंकि मैं नया मकान बनाया था, ज़्यादा टाइम हुआ नहीं है, मेरी शादी से 6 महीने पहले मकान बना था, मतलब उसी साल बना था, मार्च में स्टार्ट करा था बनाना और नवंबर में शादी की भाई। तो ईट तो हमारी यूँ भी नहीं निकलाऊँगी, और भाई ये मान के चलो हफ्ता और लगा देंगे भाई, थोड़ी देर, क्योंकि टाइम लग रहा है। ऊपर वाला कमरा उतरा है, ऊपर वाला भी पूरा नहीं उतरा है, नीचे के 2 कमरे, पापा वाला कमरा, बाथरूम और दीवारें, भाई बहुत काम है, मतलब हफ्ता लग जाएगा उन तार में। तो जब तक हमारा मुहूर्त का टाइम होगा मकान का, जो पूजा वूजा आएगा, तो उस टाइम तक उस दिन तक ही होगा काम मेरे ख्याल से, क्योंकि 7-8 दिन तो बच रहेंगे भाई, 7 है तो चल रहे 7 दिन तो ये बचे हैं, उसके बाद 4-5 दिन के बाद का मेरा मुहूर्त है, शायद बहुत छोटे वाला भाई आ जाएगा, जब तक बता दूँगा। आज चला गया अपने पूजा पाठ में भाई, रोटी खा ली है भाप लेने की तैयारी, किसी के खांसी हो रही हो बड़ी आ रही, मतलब कफ जम रहा हो ना, तो दवाई तो लेते रहो अपना, साथ साथ भाप ले लो किसी मशीन वाली, तो मैं देखो मैंने इतना वो है नहीं, बाकी यह भाप मैंने कई बार लिया, आराम हुआ है, दिखा दूँगा आपको। पानी का देखो यो हाल कर लो, पानी का यो हाल कर लो, यो बढ़ गया पानी, इसमें कुछ नहीं गिरना भाई, इसमें कुछ भी नहीं गिरना, ना कोई विक्स डालनी, कुछ नहीं डालना, सीधा पानी उबाल लो, गैस कर दो बंद, उबला है भाई पानी, इसमें काट लो, गीले बर्तन में साथ जाके ना तक मत रखो, इसमें थोड़ा जल्दी ठंडा होगा, इसमें तुम नहीं पाओगे, उस साइड में बैठो नहीं, उस साइड का उधर साथ में बाप देगा, उसमें भाई तुम नहीं करो, इसमें मुँह घुसाओ और फिर
इस तरीके से भाई अपना भाप लेने देखा होगा। मैं जिस तरह लेने लगा था, मैंने जग ऊपर उठा लिया था क्योंकि छोटा है, थोड़ा सा नीचे जा रहा था। जिस पर अगर रखा है ना मैंने जग थोड़ा सा नीचे था, तो पसीने पसीने आ गए मुँह है। भाप जैसे आपके मुंह के पास है ना जग, जैसे मान लो जग है, उसमें थोड़ी सी ना फूक मार दो, फूक मारोगे तो लपट ऊपर आएगी, और लपट ऊपर आएगी तो मुंह पे गर्माहट जाएगी भाई, अंदर ना सांसों में ना गर्माहट जाएगी। तो मैंने अभी ले ली है, थोड़ी सी लेके देखी है, पसीना आ गया एकदम मुंह पे, तो मैं अपना कर लूँ पूरा यो, सुबह तक मेरा आराम हो जाना चाहिए। क्योंकि मैंने 2-3 बार पहले भी सर्दियों में ट्राई करी है, गर्मियों में तो नहीं, क्योंकि मैंने इसलिए ट्राई नहीं करी थी क्योंकि भाई देखो अब कूलर चलाना लग रहा है, बिना पट्टा मैं यो लेके और फिर कूलर के आगे लेट जाऊँ तो थोड़ी देर तो इधर उधर लेटूंगा, कूलर के सामने लेटूंगा नहीं, क्योंकि एकदम से गर्म है, फिर ठंडी हवा लगेगी तो फिर और ज़्यादा संतुलन ख़राब हो जाएगा। बाकी आराम हो जाएगा, आप भी ट्राई करके देखना। किसी का दिक्कत हो ना या ज़्यादा खांसी हो रही हो, मलगम जम रहा हो, छाती रुक रही हो एकदम, छोटे बच्चे के लिए तो करना मत भाई, कदे बेरा पट्टा को मेरे कई तरह छोटे बालक ने उसके ऊपर कदम बेरा पट्टा कोई दुर्घटना होगी, खाम में बालक को जड़ जाए किसी का, ये फाजा। अपना बड़ा आदमी है वो अपना आराम से लेस के है, कुर्सी पे बैठ जाओ, मेज पे धर लो, ये अपना पतीला उतीला जो भी इसमें पानी धर कर मुँह ढक के और उसके ऊपर मुँह कर लो, फूक मारते रहो धीरे धीरे, पानी दे इतने ऊपर होना चाहिए मुँह आपका, और उसमें फूक मारते रहो 2 इंच के तकरीबन पानी से, उसे फूक मारते रहो, फूक के सहारे ना गर्माहट अंदर जाओगी, फूक मारोगे, फूक मार के सांस लो, अंदर गर्माहट जाओगी, आराम पड़ेगा बहुत ज़्यादा। तो मैं ले लूँ भाप, किसी की दिक्कत हो रही हो ट्राई कर लियो। कल सुबह मिलेंगे आपको परले घर पे लेके चलेंगे, देखेंगे भाई कितना काम हो रहा है। ऊपर की छत तार दी थी उन्होंने और ऊपर की दीवारें भी उतरने लग रही हैं धीरे धीरे, तो मेरे ख्याल से अभी हफ्ता 10 दिन और लग जाएगा। तो कल सुबह का नज़ारा दिखा देंगे भाई आपको कितना काम पहुँचाएगा। कल मेरे ख्याल से मजदूर भी जल्दी आ जाएंगे 6 बजे के आसपास, क्योंकि उन्होंने काम खींचना है। अभी तो बोल रहे थे कि पापा बता रहे थे कि भाई कल सुबह जल्दी आ जाएंगे। तो भाई मैं अपना ट्रीटमेंट कर लूँ, कल मिलेंगे आपसे सुबह। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, चैनल पे नहीं आता तो सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन दबा देना ताकि आने वाली सारी वीडियो आप तक जरूर पहुँच सके। सुबह मिलेंगे कल आपसे, तब तक के लिए जय हिंद।